Hi friends, once again welcome back on our YouTube channel. In the current lecture of microwave electronics, we will discuss about Hall cutoff voltage, Hall cutoff magnetic field and Hartree condition for cylindrical magnetron. We have already discussed about cylindrical magnetron or multi-cavity magnetron. So this is actually the cross-sectional view of multi-cavity magnetron. Here we have cathode. These are circular cavity and this is actually anode plate. This is the interaction chamber in which electron interact. So as we applied the magnetic field, electron starts to move from cathode to anode. In the absence of magnetic field or when there is only electric field, then the electron which emit from cathode move in a straight line towards anode. For a specific applied voltage on anode, there is corresponding level of magnetic field B which is necessary for electron emitted from the cathode to just graze the anode and return towards the cathode. So jaise hi aap ek specific voltage apply karoge anode par, iske corresponding ek magnetic field B hoga jisse electron jo cathode se emit hokar anode ki taraf ja rahe the wo anode tak nahi pahunchenge, wo wapas cathode ki taraf aa jayenge. Therefore the anode current in this case will be zero and this magnetic field is known as Hall cutoff magnetic field. So in this case mein koi bhi electron cathode se anode tak nahi pahunchta hai, so the anode current will be zero and the magnetic field in this case is known as Hall cutoff magnetic field. In opposition of it, for a specific magnetic field, there is a corresponding anode voltage for which anode current will be zero. This voltage is known as Hall cutoff voltage. So Hall cutoff magnetic field maine bata diya hai, iske just opposite Hall cutoff voltage hota hai. And Hall cutoff voltage kya hai? Ek aisa specific magnetic field jiske corresponding anode voltage ki wo value jis par anode current hamara zero hota hai, us एनोड वोल्टेज को हम हल कट ऑफ वोल्टेज बोल रहे हैं. सो द वोल्टेज अप्लाइड टू द एनोड फॉर ए स्पेसिफिक मैग्नेटिक फील्ड कॉरस्पॉन्डिंग टू विच एनोड करंट विल बी जीरो इज नोन एज हल कट ऑफ वोल्टेज. लेट बी एंड ए बी द रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑफ एनोड एंड कैथोड रेस्पेक्टिवली. तो अभी मैंने डायग्राम दिखाया था, ये हमारा कैथोड, यहां पर एनोड प्लेट थी. इस कैथोड का रेडिएशन ए एंड एनोड का रेडिएशन बी कंसीडर करते हैं. लेट वी नॉट बी द अप्लाइड वोल्टेज बिटवीन द एनोड एंड कैथोड. एंड एनोड एंड कैथोड के बीच में हमने वोल्टेज वी नॉट अप्लाई किया है. And B is the applied magnetic field which is perpendicular to paper. That is, the applied magnetic field is in Z direction. And applied magnetic field हमारा B है. और ये जो magnetic field है, this is perpendicular to paper or it is in the direction of Z axis. So Z axis के direction में हमने magnetic field B apply किया है. Since the electron moves in curved path from cathode to anode, so this time three forces act on it. So yahan par hamara cathode tha, idhar anode tha. So if there is no magnetic field, then the electron emitted from cathode move towards anode in a straight line path. And if we apply magnetic field, then the electron emitted from cathode move in curved path towards the anode.
And if we increase the value of magnetic field, then the current path of electron is like this. It means as we increase the strength of magnetic field, the radius of curvature of curved path or circular path of electron is continuously decreasing, and at a particular magnetic field, no electron will reach to the anode and they bounce back or comes back to the cathode. So, the electron moves in curved path from cathode to anode. So, this time three forces act on it. Aur ye forces kaun kaun se honge? Force due to electric field, Fe is equal to minus EER, and this E is actually the charge of electron. Since electron is negatively charged particle, so we place here negative sign. And ER is the applied electric field. Force due to magnetic field, Fm equal to minus E V cross B. B is the applied magnetic field and V is the velocity of electron. Since the electron moves in curved path or circular path, so centripetal force also acts on it, and it is given by F C equal to M V square by R. So, yahan par electron par teen force lagenge. Electric force hamara ye ho gaya, magnetic force ye ho gaya, and centripetal force hamara ye ho gaya. In equilibrium, the equation of motion of electron. Ab agar hum equilibrium ki baat karein, to equation of motion electron ki kya hogi? Fc plus F equal to Fm. Fc is the magnitude of centripetal force, Fe is the magnitude of electric force, and Fm is the magnitude of force due to magnetic field, that is this one. So, Mv square upon R plus EER equal to EVB. Now, ये equation अभी हमने निकाली है, and here ER is equal to V0 upon R log B by A. Cyclotron frequency. If ER equal to 0, then the electron moves in a circular path and returns back to the cathode. So, अगर ये ER हमारा 0 है, इस केस में इलेक्ट्रॉन सर्कुलर पाथ में मूव करेंगे और वो एनोड तक नहीं पहुंचेंगे, वापस कैथोड की तरफ आ जाएंगे. तो आप यहां पर ER को 0 कर दो. So, MV square upon R is equal to EVB. So, MV square upon R equal to EVB. Now, V से V cancel हो जाएगा. So, MV upon R equal to EB और V by R equal to EB upon M. And V equal to R omega होता है. और omega equal to V by R. So, omega is equal to V by R equal to EB upon M. And this omega is cyclotron frequency. So, यहां पर V से V cancel हो गया. So, V by R हो गया EB upon M. And V equal to R omega. So, V by R equal to omega. और यहां पर हमने इसको omega C लिखा है. Omega C is cyclotron frequency. So, cyclotron frequency omega C equal to EB upon M. And E by M is actually eta. So, omega C equal to eta B. So, cyclotron frequency will be eta B or EB by M. And this is cyclotron angular frequency. The equation of motion of electron in crossed electromagnetic field is, अब अगर हम crossed electromagnetic field की बात करें, तो उस केस में electron का equation of motion क्या होगा? F equal to minus E, ER plus V cross B, क्योंकि Lorentz force E equal to Fe plus Fm होता है, and F equal to minus E, ER, and Fm equal to minus E, V cross B. So, force is equal to minus E,
ER plus V cross B and F equal to MA. So MA equal to minus ER plus V cross B. And from here, acceleration A equal to minus E by M into ER plus V cross B. So this is the acceleration of electron. The equation of motion of electron in cylindrical coordinate R. अब अगर हम सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में इक्वेशन ऑफ मोशन लें इलेक्ट्रॉन की तो वो क्या होगी a इक्वल टू माइनस e बाय m er प्लस v क्रॉस b निकाला है एंड e बाय m ईटा होता है एंड एक्सेलरेशन a होता है d2r / dt2 - r d थीटा / dt होल स्क्वायर और यहां पर हम वेक्टर नोटेशन हटा रहे हैं सो ये नेगेटिव हट जाएगा E by M हमारा eta, so eta ER, so eta ER, and eta V cross B हो जाएगा, eta V BZ with negative sign, and V equal to R d theta by dt, so this will be minus eta R d theta by dt BZ, क्योंकि magnetic field हमारा z direction में था, इसलिए d2r / dt2 - r d theta / dt होल स्क्वायर हमको ये मिल जाएगा एंड 1 / r d / dt ऑफ r स्क्वायर d theta / dt इज इक्वल टू eta bz dr / dt सो द इक्वेशन ऑफ मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इन सिलिंड्रिकल कोऑर्डिनेट आर दिस वन एंड दिस वन नाउ इस r को आप यहां पर ले जाओ So d by dt of r square d theta by dt is equal to eta bz r dr by dt. और इसको हम क्या लिख सकते हैं? d by dt of r square into 1 by 2. क्योंकि अगर इसको ओपन करोगे, तो ये जाएगा 2r dr by dt. और यहाँ पर r dr by dt है. इसलिए हमने 1/2 से मल्टीप्लाई कर दिया है, जिससे ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे और वापस आपको r dr by dt मिलेगा. इसका मतलब r dr by dt को 1/2 d by dt of r square लिख सकते हैं. So d by dt of r square d theta by dt is equal to 1/2 eta bz d by dt of r square. But eta bz equal to omega c. तो आप इस eta bz को omega c लिख दो. तो ये क्या हो जाएगा 1/2 omega c. d by dt of r square. So d by dt of r square d theta by dt is equal to 1/2 omega c d by dt of r square. Now on integrating on either side. तो दोनों साइड में हम इंटीग्रेशन कर देते हैं. तो जैसे इंटीग्रेशन करोगे d by dt से d by dt कैंसिल हो जाएगा और साथ में हमको कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन k मिलेगा. तो जैसे इंटीग्रेशन करोगे हमको क्या मिलेगा? R square d theta by dt is equal to 1/2 omega c r square plus constant of integration k. So r square d theta by dt is equal to 1/2 omega c r square plus c. And here c is constant of integration. Now ये equation अभी हमने निकाली है. On applying boundary condition. अब boundary condition क्या है? At r equal to a, that is at the boundary of cathode, d theta by dt is 0. तो आप यहां पर d theta by dt को 0 कर दो and r को हम a कर देते हैं. So c equal to 1/2 omega c a square with negative sign. क्योंकि जैसे आपने d theta by dt को 0 किया, r को a किया, ये r भी हमारा a हो गया. So c plus half omega c a square equal to 0 और c equal to minus half omega c a square. So c equal to minus half omega c a square. अब ये जो c आया है, इस c की वैल्यू को आप यहां पर रखो. So r square d theta by dt is equal to हाफ ओमेगा सी कॉमन आ जाएगा एंड ब्रैकेट में बचेगा आर स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर. सो आर स्क्वायर डी थीटा बाय डीटी
is equal to half omega c r square minus a square, and यहां से अगर हम d theta by dt की वैल्यू निकालें तो इस r square को आप नीचे ट्रांसफर कर दो, तो जैसे r square को नीचे ट्रांसफर करोगे ये हो जाएगा 1 upon 2 omega c r square minus a square upon r square. अब r square इससे भी डिवाइड हो रहा है और इससे भी डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब d theta by dt equal to half omega c 1 minus a square by r square. Now, काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी होगी E into V, क्योंकि एनर्जी होती है QV, और यहां पर Q का मतलब इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, so काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन इज E into V, and V is पोटेंशियल, so EV equal to half m dr by dt whole square plus r d theta by dt whole square, क्योंकि E into V equal to half m v square होगा, and v is velocity of electron, and v square equal to dr by dt whole square plus r d theta by dt whole square, because this v contain radial velocity as well as tangential velocity, so v square हो जाएगा dr by dt whole square plus r d theta by dt whole square. For grazing the anode r equal to b, so एनोड की ग्रेजिंग के लिए R इक्वल टू B होना चाहिए, एंड हियर B इज द रेडियस ऑफ एनोड, सो R इक्वल टू B, V इक्वल टू V नॉट एंड dr by dt इक्वल टू जीरो, तो अब यहां पर V को V नॉट, R को B एंड dr by dt को जीरो कर दो, सो E V नॉट इज इक्वल टू हाफ m b square d theta by dt whole square. So E V not equal to half m b d theta by dt whole square. तो हमने r की जगह b रखा है और इसको जीरो कर दिया और साथ में v को V not किया. So E V not की वैल्यू हमको ये मिल गई है. Now इस square को ओपन करो. So b square d theta by dt whole square और यहां पर साथ में half m है. तो इसको यहां पर लेके जाओगे तो ये जाएगा ट्वाइस ई वी नॉट अपॉन एम, सो बी स्क्वायर डी थीटा बाय डीटी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ट्वाइस ई वी नॉट अपॉन एम, एंड ई बाय एम इक्वल टू ईटा, सो बी स्क्वायर डी थीटा बाय डीटी होल स्क्वायर इक्वल टू ट्वाइस ईटा वी नॉट. नाउ बी स्क्वायर डी थीटा बाय डीटी होल स्क्वायर इक्वल टू ट्वाइस ईटा वी नॉट अभी हमने निकाला था, एंड ऑल्सो d theta by dt equal to half omega c 1 minus a square by r square. तो यहां पर आप d theta by dt की जगह ये वैल्यू पुट कर दो तो हमको क्या मिलेगा, b square into half omega c 1 minus a square by b square whole square is equal to twice eta v naught, क्योंकि r equal to b था तो हमने r को b पुट किया है इसलिए इक्वेशन हमको ये मिल गई. At grazing, omega c equal to eta bc, and bc is the cutoff magnetic field. So grazing पर omega c की value eta bc होती है, और bc मैंने कहा है cutoff magnetic field है, तो आप omega c की जगह eta bc रख दो. So b square into half eta bc 1 minus a square by b square whole square equal to twice eta v naught. Now, यहां से हम BC 1 minus A square by B square whole square की वैल्यू निकाल रहे हैं. रो क्या आ जाएगा? BC 1 minus A square by B square whole square और साथ में यहां पर क्या बचा हुआ है? B square eta square upon 4 और right hand side में twice eta V naught है. तो इसको हम right hand side में लेकर आते हैं. So into 4 upon B square eta square. इसका मतलब right hand side क्या हो जाएगी? एक ईटा से ईटा कैंसिल हो जाएगा, सो 8 v नॉट डिवाइडेड बाय ईटा b स्क्वायर, सो bc into 1 minus a स्क्वायर बाय b स्क्वायर होल स्क्वायर इक्वल टू 8 v नॉट अपॉन ईटा b स्क्वायर. नाउ यहां से हमको कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड bc की वैल्यू निकालनी है, सो bc निकालने के लिए आप पूरी इक्वेशन का रूट लोगे,
तो जैसे रूट लोगे यहां पर रूट आ जाएगा, ये पावर कैंसिल हो जाएगी, और बी से निकाल रहे हो इसका मतलब डिनोमिनेटर में 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर आएगा। सो यहां पर रूट में बी स्क्वायर है, तो इस बी स्क्वायर को जैसे रूट से बाहर निकालोगे तो बी बन जाएगा। सो बी सी इक्वल टू रूट ऑफ 8 वी नॉट अपॉन ईटा होल डिवाइडेड बाय बी इंटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर। सो बी सी इक्वल टू रूट ऑफ 8 वी नॉट अपॉन ईटा डिवाइडेड बाय बी इंटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर। सो दिस इज आवर कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, एंड दिस कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज नोन एज हल कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। सो हल कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू हमको ये मिल गई है। इट मीन्स इफ BZ इज ग्रेटर देन BC, सो अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड इन Z डायरेक्शन इज ग्रेटर देन द हल कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड फॉर ए गिवन वैल्यू ऑफ एनोड वोल्टेज, देन द इलेक्ट्रॉन विल नॉट रीच द एनोड। सो अगर अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड जो हमने Z डायरेक्शन में अप्लाई किया है उसकी वैल्यू हल कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड BC से ज्यादा हो किसी पर्टिकुलर अप्लाइड वोल्टेज V0 के लिए, तो उस केस में कैथोड से जो इलेक्ट्रॉन इमिट हो रहे हैं वो किसी भी कंडीशन में एनोड तक नहीं पहुंचेंगे। द हल कट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज BC इक्वल टू 8 वी नॉट अपॉन ईटा होल रेज टू हाफ डिवाइडेड बाय B इंटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर। ये इक्वेशन अभी हमने निकाली थी। नाउ हमको हल कट ऑफ वोल्टेज निकालना है। नाउ The कट ऑफ वोल्टेज VC फॉर ए गिवन BZ, सो किसी पर्टिकुलर BZ के लिए अगर हम कट ऑफ वोल्टेज VC की वैल्यू निकालें तो आपको क्या करना है, BC की जगह BZ एंड V0 की जगह VC काम में लेना है। सो BZ इक्वल टू 8 VC अपॉन ईटा होल रेज टू हाफ डिवाइडेड बाय B इंटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर। हमको हल कट ऑफ वोल्टेज निकालना है, इसका मतलब VC की वैल्यू निकालनी है। तो VC निकालने के लिए हम पूरी इक्वेशन को स्क्वायर कर देते हैं। तो BZ स्क्वायर इनटू 8 VC अपॉन ईटा डिवाइडेड बाय B स्क्वायर इनटू 1 माइनस A स्क्वायर बाय B स्क्वायर, और यहां से अगर VC निकालोगे तो VC इज इक्वल टू BZ स्क्वायर B स्क्वायर इंटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर, और साथ में ये जो 8 अपॉन ईटा था ये लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा, इसलिए ईटा तो हमारा मल्टीप्लीकेशन में चला जाएगा एंड 8 डिनोमिनेटर में आ जाएगा। सो VC इक्वल टू 1 अपॉन 8 BZ स्क्वायर ईटा B स्क्वायर इंटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर। सो VC की वैल्यू हमको ये मिलेगी। So, हमने पूरी क्वेश्चन को स्क्वायर कर दिया है। सो BZ स्क्वायर ये क्रॉस मल्टीप्लाई में इधर आएगा। सो B स्क्वायर इनटू 1 माइनस A स्क्वायर बाय B स्क्वायर होल स्क्वायर इज इक्वल टू 8 VC अपॉन ईटा। नाउ VC की वैल्यू निकालनी है। सो 8 बाय ईटा को इधर लेके जाओ तो ईटा बाय 8 हो जाएगा। इट मींस VC इक्वल टू 1 अपॉन 8 टाइम्स ईटा BZ स्क्वायर B स्क्वायर इनटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर होल स्क्वायर। सो BC इक्वल टू 1 अपॉन 8 ईटा BZ स्क्वायर बी स्क्वायर इंटू 1 माइनस ए स्क्वायर बाई बी स्क्वायर होल स्क्वायर। सो दिस इज हल कट ऑफ वोल्टेज, दिस इज हल कट ऑफ वोल्टेज। इट मीन्स इफ द अप्लाइड वोल्टेज इज ग्रेटर देन द हल कट ऑफ वोल्टेज For a given magnetic field BZ, then the electron will not reach the anode. So, अगर किसी particular BZ के लिए applied voltage V0 की value हल कट ऑफ वोल्टेज से ज्यादा हो तो उस केस में जो इलेक्ट्रॉन हमारे कैथोड से इमिट होंगे वो किसी भी कंडीशन में एनोड तक नहीं पहुंचेंगे। Now, Hartree voltage and Hartree condition. mv square by r plus e into er equal to e v b tha and er equal to v naught upon r log of b by a.
तो हम यहां पर ए आर की जगह ये वैल्यू रख देते हैं तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, एम वी स्क्वायर बाई आर प्लस ई वी नॉट अपन आर लॉग बी बाई ए इज इक्वल टू ई वी बी। नाउ ई वी नॉट की वैल्यू निकालने के लिए पहले आप इसको राइट हैंड साइड में ट्रांसफर करो, सो ई वी नॉट डिवाइडेड बाय आर लॉग ऑफ बी बाई ए इक्वल टू ई वी बी माइनस एम वी स्क्वायर अपन आर। नाउ ई वी नॉट की वैल्यू निकालनी है सो इसको आप यहां पर ट्रांसफर कर दो, सो ई वी नॉट इक्वल टू ई वी बी माइनस एम वी स्क्वायर अपन आर इंटू आर लॉग बी बाई ए। नाउ वी नॉट हमको निकालना है तो पूरी इक्वेशन को हम ई से डिवाइड कर देते हैं, तो जैसे यहां पर ई से डिवाइड करोगे लेफ्ट हैंड साइड में ई से डिवाइड होगा तो ई कैंसिल हो जाएगा एंड हम क्या करते हैं वी कॉमन ले लेते हैं, तो ई से डिवाइड भी कर रहे हैं और वी कॉमन भी ले रहे हैं, तो जैसे ई से डिवाइड करोगे यहां पर ई कैंसिल हो जाएगा और यहां पर ई डिनोमिनेटर में आएगा और वी आप कॉमन ले रहे हो तो जैसे वी कॉमन लोगे ये वी हट जाएगा और यहां पर एक वी हट जाएगा, सो वी नॉट इक्वल टू वी इंटू बी माइनस एम अपॉन आर ई इंटू आर लॉग बी बाई ए। तुमको क्या मिल गया, वी नॉट इक्वल टू वी इंटू बी माइनस एम वी अपॉन आर ई इंटू आर लॉग ऑफ बी बाई ए। नाउ इस आर को हम आगे ले लेते हैं, तो जैसे आर आपका यहां पर आएगा v नॉट इक्वल टू आर वी इंटू बी माइनस एम वी अपॉन आर ई लॉग ऑफ बी बाई ए, तुमको ये इक्वेशन मिल जाएगी एंड ओमेगा ई इक्वल टू वी बाई आर एंड ओमेगा ई क्या है, ओमेगा ई इज द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन मूविंग इन ए सर्कुलर पाथ ऑफ रेडियस आर। सो आर रेडियस वाले सर्कुलर पाथ में इलेक्ट्रॉन की जो एंगुलर वेलोसिटी है वो हमारी ओमेगा ई है। अब हम क्या करते हैं, सो यहां पर आप इस v by r की जगह ओमेगा ई रखो एंड इस v की जगह यहां से हमको क्या मिलेगा r ओमेगा ई, इट मींस v नॉट क्या आ जाएगा r स्क्वायर ओमेगा ई इंटू बी माइनस एम ओमेगा ई अपॉन ई लॉग ऑफ बी बाई ए एंड ई बाई एम हमारा ईटा होता है, इट मींस ये क्या हो जाएगा वन अपॉन ईटा। सो वी नॉट इक्वल टू आर स्क्वायर ओमेगा ई इंटू बी माइनस ओमेगा ई अपॉन ईटा लॉग ऑफ बी बाई ए, तो वी नॉट की वैल्यू हमको ये मिल जाएगी। सो जैसे हमने v by r की जगह ओमेगा e एंड e by m की जगह ईटा रखा और साथ में इस v की जगह r ओमेगा e रखा तो v नॉट की वैल्यू को ये मिल गई है। नाउ ये क्वेश्चन अभी हमने निकाली है, टेकिंग r इक्वल टू b प्लस a बाई टू एंड log b बाई a इक्वल टू ट्वाइस b माइनस a अपॉन b प्लस a, सो log b बाई a की जगह हम ये कम में लेते हैं एंड आर इक्वल टू बी प्लस ए बाई टू है तो आप यहां पर ये वैल्यू रख दो एंड इस आर की जगह ये वैल्यू रखो तो वी नॉट की वैल्यू क्या आ जाएगी, वी नॉट इक्वल टू बी प्लस ए अपॉन टू होल स्क्वायर, तो ये क्या हो गया बी प्लस ए होल स्क्वायर अपॉन फोर ओमेगा ई बी माइनस ओमेगा ई अपॉन ईटा एंड लॉग बी बाई ए हमारा ये हो गया, सो ट्वाइस बी माइनस ए अपॉन बी प्लस ए। अब इस 2 से ये 4 कैंसिल करोगे तो यहां पर 2 आ जाएगा, ये b प्लस ए से एक b प्लस ए कैंसिल करो सो v नॉट क्या हो जाएगा 1 बाई टू बी प्लस ए इंटू बी माइनस ए इज बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर एंड ओमेगा ई बी माइनस ओमेगा ई अपॉन ईटा एज इट इज, सो v नॉट इक्वल टू 1 अपॉन टू ओमेगा ई बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर बी माइनस ओमेगा ई अपॉन ईटा एंड दिस इज हार्ट्री कंडीशन। सो हार्ट्री कंडीशन हमारी ये है एंड वी नॉट इज हार्ट्री वोल्टेज, दिस कंडीशन विल बी नेसेसरी
to synchronize the electron angular velocity to the velocity of traveling wave on the multi-cavity structure of magnetron. So, here we end our session. In today's session, we have discussed about Hall cutoff voltage, Hall cutoff magnetic field, Hartree condition and Hartree voltage for multi-cavity magnetron. So, goodbye.